मेरे पास इतना सारा आरसी कार है, लेकिन मुझे लगता है ये सारे टमाटर को खरीद के मेरा सारा पैसा बर्बाद हो गया, क्योंकि ये कार चलता तो है लेकिन इसका दरवाजा बंद होने का नाम ही नहीं ले रहा। अभी इस कार को लेके करूँ तो करूँ क्या? बिल्लो बगे बगे आंधी की करेंगी बगे बगे। अरे हाँ, चलो इस कार को खोल के ठीक करते हैं। अरे देखो, फिर से लाइक करना भूल गए, जल्दी से लाइक कर दो, देखो कितना मजा आता है। मैं इस कार को खोल लेता हूँ, तब तक आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लो रोज रोज मजेदार वीडियोस देखने के लिए। आ जाओ इस कार को देखते हैं। अभी इसमें खराबी क्या है? खराबी तो इसी मशीन में होगा। अरे ये जाम लग रहा है, रुक जाओ अभी इस रिमोट से चला के देखता हूँ। अरे ये तो सही से काम कर रहा है, पता नहीं क्या हुआ था, इसको पहले की तरह लगा लेता हूँ। हाँ अभी तो ठीक से काम कर रहा है।